हेलो डीयर स्टूडेंट किमें हो ती सारे आई होप ते वी हो स्वागत है तोड़ा सार्ड तो ते तो अपने इस चैनल पर जिसका नाम है गुरु नानक एडुकेशन पॉइंट इज़ की टू सकसैस हाँ जी डीयर आपका जमात सिख विशा समाजिक सिक्ख्या पाठ नंबर सत्त प्राचीन इतिहास का अध्ययन स्रोत वो अपना फुल चैप्टर कंप्लीट कर लिया है जी ज किसी बच्चे ने उस भीडियो नहीं देखा तो तुम उस भी देख सकते हो तो अच्छा उसके क्वेश्चन आंसर जोड़े डिस्कशन कर लगे हाँ जी प्रश्न नंबर पहला पूर्व इतिहास इतिहास तो की भाव है पूर्व इतिहास जिसका साढ़े को कोई लिखती वेरवा नहीं है उसू पूर्व इतिहास किया जाता है इतिहास कि जी जिसका साढ़े को लिखती वेरवा है उसनू इतिहास कहा जाता है ठीक है इतों क्लीयर हो गया जी जिसका साढ़े को लिखती वेरवा है उसन इतिहास कहा जाता है और जिसका साढ़े को लिखती वेरवा नहीं है उसनों पूर्व इतिहास कहा जाता है जी प्रश्न नंबर दो वैदिक साहित्य केड़े, केड़े ग्रंथ मिलते हैं वैदिक साहित्य वेद ब्राह्मण ग्रंथ उपनिषद महाकाव्य महाकाव्य जी रामायण महाभारत दो महाकाव्य पुराण वैदिक ग्रंथ हैं प्रश्न नंबर तीन शिला लेख इतिहास जानने किस तरह मदद करते हैं पत्थर के स्तंभ चट्टान मिट्टी दख्तिया दधा उत्ते लिखे गए लेखा शिला लेख कहा जाता है समय इन्होंव का वर्णन है जिस समय ये लिखे गए प्रसिद्ध प्रसिद्ध सम्राट अशोक ने अपने उद्देश पत्थर से खुदवा के सारे देश लगवाए ता कि लोग पढ़ सकन उन्हें चल सकन

साहितिक स्रोत नोट लिखो इतिहास जैन ग्रंथ आदि शामिल हैं महाकाव्य केड़े आज महाकाव्य रामायण महाभारत दो महाकाव्य है जी ठीक है, जी, है? ने अर्थशास्त्र ना की पुस्तक लिखी आर्या भट्ट वर्गे विज्ञानिया ने अपन खोजा दियातक लिखिया इन्हों पुस्तकों तो सूँ उस समा उस समय बारे जानकारी मिलती है ज उस समाज बारे जानकारी मिलती है जिस समय यह लिखिया गई प्रश्न नंबर छे समारक के अध्ययन तो की जानकारी मिलती है कोई सौ साल पहला बने स्तंभ किलिया महला समारक महल्लाक कमारकयन तो सू प्राचीन लोका दे जीवन बारे पता चलता है ठीक है जी इतों तक क्लीयर है जो वीडियो पसंद आ रही है वीडियो लाइक करना अपने दोस्तों शेयर करना चैनल में सबसक्राइब करके बैलाइकन प्रेस कर देना हाँ जी अगे ने जी साड़ियाँ खाली था खाली था पहले खाली थाँ है जी इतिहास डैश का अध्ययन है किसका अध्ययन है अतीत का ठीक है इतिहास अतीत का अध्ययन है इतिहास डैश का अध्ययन है किस लिए है जी भविखली भविखली द्वारा डैश नादी पुस्तक लिखी गई कैडी पुस्तक लिखी गई है जी अर्थशास्त्र अर्थशास्त्र पुस्तक साहित्यिक स्रोत प्राचीन खेत्र वस्तु डैश खवादिया हैं इतिहासिक अगे हाँ जी सही गलत मनुस्मृति धर्म शास्त्र ग्रंथ है दसो सही है गलत मनुस्मृति धर्म शास्त्र ग्रंथ है बिल्कुल सही है जी आरनयक वैदिक साहित्य का हिस्सा नहीं है कि आरन वैदिक साहित्य का हिस्सा नहीं है बिल्कुल गलत है वैदिक साहित्य का हिस्सा तो है कि सिक्के इतिहास का स्रोत नहीं हम क्यों नहीं हन? है जी ये भी गलत है सम्राट अशोक ने अपना संदेश पत्थर तक खुदवाया बिल्कुल सही है जी हाँ जी हूँ कर दिया जी सही मिलान सही मिलान के है जी आर्या रामायण सामवेद अर्थवेद आर्या भट्ट कौन सी जी? आर्या भट्ट एक सी रामायण की है रामायण एक महाकाव्य है रामायण महाभारत तो दो महा मा, महाकाव्य है जी साम की है वेद है ठीक है अर्थशास्त्र किसने लिखी थी जी कोटलिया ने लिखी सी एस दे प्रश्न उत्तर सही मिलान भी तो करवा दिए ने खाली था सही गलत भी तो करवा दते ने ठीक है जी वीडियो लाइक करना चैनल नब्सक्राइब करके बैलाइकन प्रेस कर देना धनवाद